ये छोटा सा पिल्ला हर दिन उसी रास्ते से स्कूल जाता था। फटे कपड़े, छोटा बैग, लेकिन दिल बहुत बड़ा। कोई दोस्त नहीं, कोई खेलने वाला नहीं। सब उसे अजीब समझकर हंस देते। एक दिन एक बच्चे ने उसे रोते देखा और अपना टिफिन बांट दिया। पहली बार किसी ने उस पर दया नहीं बल्कि प्यार किया। उस दिन पिल्ले ने समझा, दुनिया में बुराई बहुत है पर अच्छाई हमेशा जीतती है। वो छोटा सा पल उस पिल्ले के लिए उम्मीद बन गया। अब वो हर सुबह मुस्कान के साथ निकलता है, क्योंकि उसे पता है थोड़ा सा प्यार किसी की जिंदगी बदल सकता है।